thank <laughs> you thank <laughs> you कृष्णा श्रीकृष्ण जन्माष्टमी महामहोत्सव हा इथे साजरा करण्यात आला आणि या ठिकाणी जवळजवळ हजार ते बाराशे लोक आले आणि भाविक भक्तांनी याचा लाभ घेतला आणि विशेष करून प्रोग्राममध्ये भगवंताचा अभिषेक सांस्कृतिक कार्यक्रम महाप्रसाद आणि डान्सिंग कीर्तन महाआरती भगवंताचं सं सुंदर शृंगार दर्शन यामध्ये सगळे भक्त भावविभोर झाले होते सर्वांना खूप आनंद आला सगळ्यांचा फीडबॅक खूप चांगला आहे दरवर्षी हा इस्कॉन तर्फे जामनेरमध्ये हा कार्यक्रम साजरी केला जातो तर सर्व जामनेरवासींना सर्वांना आमंत्रण आहे पुढच्या वर्षी जन्माष्टमीसाठी आणि सोबतसोबत असे छोटे छोटे प्रोग्राम पण होत राहतात जसं वीकली प्रोग्राम जो होतो तो जळगाव रोड पुरुषोत्तम नगर जुना आशा हॉस्पिटल त्याच्या जस्ट अपोजिट ऑपोजिट जस समोर सेना महाराज मंदिर एक मंगल कार्यालय आहे तिथं दर रविवारी संध्याकाळी सात वाजल्यापासून हा कार्यक्रम होतो सत्संग भगवद्गीतेवर प्रवचन होतं त्यासाठी पण सर्वजण आमंत्रित आहेत आणि सोबतच बालसंस्कार कार्यक्रम चालवले जातात विशेष करून लहान मुलांना जी शिकवण फार महत्त्वाची लहानपणापासून त्याची घडवणूक महत्त्वाची आहे तर त्यांच्यासाठी एक सेपरेट प्रोग्राम तिथे घे घेतले जातात दर मंगळवारी दर रविवारी संध्याकाळी सात वाजल्यापासून सात ते नऊपर्यंत आणि त्याच्यानंतर प्रत्येक प्रोग्रामनंतर एक विशेषता अशी आहे की प्रत्येक प्रोग्रामनंतर सर्वांना भरपेट महाप्रसाद खाऊ घातला जातो तर यासाठी सगळेजण आमंत्रित आहेत तर आजचा जो विशेष कार्यक्रम म्हणजे जन्माष्टमीचा महामहोत्सव जन्माष्टमी सव्वीस तारखेला होऊन गेली तिथेनुसार पण आज जी साजरी करण्यात आली ती जेणेकरून सगळ्यांना एकत्रत येऊन हा उत्सव साजरी करण्यात करता यावा म्हणून कारण जन्माष्टमीच्या वेळेस प्रत्येक आपापल्या घरात छोट्या छोट्या चो लड्डू गोपाळची साजरी करतात पण या वेळेस सगळेजण एकत्र येऊन एक, एक जल्लोषाने मोठ्या उत्साहाने साजरी करतात तर त्याच्यामुळे खूप लोकांचा चांगला फीडबॅक आहे की तुम्ही असेच प्रोग्राम ठेवत राहा आणि आप अपेक्षा पण आहे आणि आमची विनंती आहे सर्वांना की सर्वांनी कार्यक्रमाचा लाभ घ्या खूप खूप धन्यवाद हरे कृष्णा हे इस्कॉन मुसावल और इसकॉन जामनेर इनका संयुक्त तो ये प्रोग्राम है और हमारा मेन उद्देश्य है कि आज संस्कृति का जागरण होना बहुत ज़रूरी है और ये संस्कृति हमारी जो भारतीय संस्कृति है उसके लिए जो युवा पीढ़ी है और छोटे छोटे नन्हे बच्चे हैं उनको सबको एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का अनुभव करना चाहते हैं हम और ये जो जन्माष्टमी उत्सव है वर्ष भर के लिए है इसका अनुभव हम देना चाहते हैं हम बच्चों को छोटी सी उम्र में जैसे प्रहलाद महाराज कहते पाँच वर्ष के आयु से ही ये पता होना चाहिए आज बच्चे युवा भटक रहे हैं इतना मीडिया का प्रभाव हो रहा है और सही में कितना भी हम कोशिश कर रहे हैं सारा भौतिक सुख जो अपना के भी हम सुकून नहीं हो रहा है मेंटल डिप्रेशन स्ट्रेस इवन सुसाइडल टेंडेंसी बच्चों में युवा पीढ़ी में है तो इसका सब एक ही सोलूशन है हमारे शास्त्रों में कि हमने अपना स्वभाव जो हमारा स्वभाव है मूल स्वभाव है प्रेम करना है और वो प्रेम करना ये स्वाभाविक वृत्ति कृष्ण से आते क्योंकि हम जीवेरे स्वरूप नित्य कृष्ण दास हम भगवान के अंश हैं और इनका संबंध हमने खोया है यही संबंध पुनः स्थापित करने के लिए हम अनुभव देना चाहते हैं और ऐसे सांस्कृतिक कार्यक्रम से ये अनुभव प्राप्त होता है और यही हम युवा पीढ़ी और जो संस्कृति जागरण का सबसे बड़ा उद्देश्य है कि छोटे छोटे बच्चों का हम अलग अलग सांस्कृतिक कार्यक्रम और इनमें जब मन रमता है उनका तो अपने आप बुरी चीज़ से वो बाहर रहते हैं ले बहुत आवश्यकता है कि ऐसे सांस्कृतिक कार्यक्रम ऐसे हो और तभी समाज का जो उद्धार होगा तभी समाज में इतना जो डिस्ट्रेस है स्ट्रेस है टेंशन है क्योंकि हमने भगवान का संबंध हमारा जो शाश्वत संबंध है वो खोया है और आप सबसे निवेदन है कि यहाँ पे जामनेर में ये इतना सुंदर इसका जो हमें अभी हमें इतनी संधि उपलब्ध हुई है कि हर रविवार पुरुषोत्तम नगर जो पुराना आशा हॉस्पिटल है वहाँ पे ये हर रविवार इसका जो सांस्कृतिक प्रयोजन होता है जहाँ पे जो प्रवचन जहाँ पे आज व्यवहारिक जीवन में हम इसका कैसे उपयोग करें इसके ऊपर मार्गदर्शन होता है एक और सांस्कृतिक बच्चे को प्रोग्राम होते हैं और भजन और सबके लिए महाप्रसाद होता है कि जैसे सात्विक भोजन से हम हमारा जो पुनः जो संबंध खोया है उसका फिर से संबंध स्थापित करें तो सभी जामनेर वासियों से ये निवेदन है कि आप इसका ज़रूर जरूर, जरूर लाभ हों मैं डॉक्टर रेखा पाटिल मैं पीडाट्रिशन हूँ और ये बाल रोग तज्ञ का जो हमारा मूल हमारी ट्रीटमेंट है तो ये पूरा मानसिक जो आज बहुत ज़रूरत है तो ये मानसिक स्वास्थ्य के लिए एक सामाजिक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही आवश्यकता है और इससे ही बच्चे और सारे जो वृद्ध तक ये स्वास्थ्य के लिए ये बहुत ही आवश्यक ऐसा उपक्रम इसकॉन ये आज जामने तरफ पहुँचा है तो आप सबसे निवेदन है कि हमारे जीवन में बदल हो रहा है हम सबको ये बदल देना चाहते हैं तो आप सभी इसका जरूर जरूर लाभ लीजिए हरे कृष्णा